रोजाना डेली लेफ में उपयोगी इंगलिश हिंदी शब्द को हम समझते हैं आईए शुरू करते हैं नौबकवासी दिबात बहाने मत बनाओ, don't make excuses साथ में दूसरा देखते हैं, अब बात को ज्यादा बढ़ाओ मत, don't stretch the matter further ज्यादा भाव मत खाओ, don't act so pricey वहाँ जाने का कोई फाइदा नहीं, it's no use going there मुझे नेंद आ रही है, I'm feeling sleepy उससे गाली मत दो, don't abuse him or her दोनों के लिए उपयोग में होगा मुझे शर्मिनदा मत करिये, please don't embarrass me इसे अपनी ही चीज़ समझे, it's all yours यह सब आपका है भई, मुझे नहाने दो, let me take a shower नहाना, उसके जिम्मेदार तुम हो, you are responsible for that तुम हाँ तुम, उन्हें बुचने का कोई फाइदा नहीं, it's no use asking him आप उससे बच नहीं सकते, you cannot escape from this अपने दिमाग का इस्तमाल करो, use your brain, भेजा चलाओ, दोडाओ केक तैयार होने में 15 मिनिट लगेंगे, धकेक will take 15 मिनिट to prepare पानी भर कर बह रहा है, नल बंद करो, the water is running over, turn off the tap क्या मैंने आपको सही समझा, did I get you right? चलो कुछ नहीं सीखते है, let's learn something new सबह जल्दी उठना फाइदे मन्द होता है, walking up early in the morning is beneficial दूसरों का सनमान करना चाहिए, we should respect others समय का सदूपयोग करना चाहिए, we should make good use of time नयमित रुपशे व्यायाम करना चाहिए, we should exercise regularly स्वस्त भौजन खाना चाहिए, we should eat healthy food धुम्रपान और सराब से बचना चाहिए, we should avoid smoking and alcohol सच बोलना चाहिए, we should speak the truth आगे देखते है, दूसरों की मदद करनी चाहिए, we should help others मदद करो भई, अपने माता पिता का सनमान करना चाहिए, we should respect our parents माता पिता का सनमान किजिए, बड़ों का अदर करना चाहिए, we should respect elders बच्चों का ध्यान रखना चाहिए, we should take care of children, बच्चों का सच में ध्यान रखना चाहिए परियावरन का संद्रक्षन करना चाहिए, we should protect our environment वातावरन पानी बचाना चाहिए, we should save water, यस पानी बचाओ, जल्द है यही जीवन है बिजली बचाना चाहिए, we should save electricity, वो तो सब बचाएंगे, बेलाता है गरीबों की मदद करनी चाहिए, we should help the poor, पहले आजो बाजो वाले घर वाले देश के प्रती प्रेम और सनमान होना चाहिए, जो काफी लोग नहीं करते चाहिए, we should have love and respect for our country, good or bad, anyhow, we should respect our country राश्री गीत का सनमान करना चाहिए, we should respect the national anthem समय पर काम करना चाहिए, we should do our work on time जिमदारी से काम करना चाहिए, we should work responsibly इमान्दारी से काम करना चाहिए, we should work honestly महनत से काम करना चाहिए, we should work hard लगन से काम करना चाहिए, we should work with dedication, focus, focus धैरियर रखना चाहिए, we should be patient हार नहीं माननी चाहिए, we should not give up, never give up आत्म विष्वास रखना चाहिए, we should be confident, भरो सा विष्वास सकार आत्म सोच रखनी चाहिए, we should have a positive attitude ज्क्रव माननी चाहिए, we should also have a positive attitude माननी चाहिए, we should be a positive attitude